अब हमारी आ गई ट्रेन और अब चलते हैं ट्रेन की तरफ और मिलवाते हैं सद्दाम भाई की सेटिंग से। और ये देखो, ये सद्दाम भाई की बिछड़ी हुई सेटिंग, ट्रेन में ही बिछड़ गई थी। अरे क्या है भाई, पर मजे तो बबलू भाई ले रहे हैं भाई। हाय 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 हाय, एक बार हाय हाय। और ये सब देखो पता है, ऐसा महसूस हो रहा है नंसाली ससुराल जाते हो। कितना खुश नजर आ रहा है देखो। हाँ, ये भाई साहब सेटिंग से मिलने की खुशी है। सद्दाम भाई का चेहरा खुल गया एकदम। देखो